क्या आप सुबह उठते ही जबड़े में दर्द या सिर दर्द महसूस करते हैं? अगर हाँ, तो ये बिल्कुल नॉर्मल नहीं है। इस प्रॉब्लम को मेडिकल लैंग्वेज में ब्रुक्सिज्म कहते हैं। ब्रुक्सिज्म के कॉमन रीजंस होते हैं स्ट्रेस, एंजाइटी और पुअर स्लीप। अगर इसे इग्नोर किया जाए तो दांत घिस सकते हैं, जबड़े के जॉइंट्स में पेन और लगातार हेडेक हो सकता है। एक डॉक्टर के तौर पर मैं अपने पेशेंट्स को ये सलाह देता हूँ। स्ट्रेस कंट्रोल करें, अच्छी नींद लें और ज़रूरत पड़े तो नाइट गार्ड का यूज़ करें। डेंटल चेकअप ज़रूर करवाइए।